वेलकम बैक माय बेबी केयर विथ मी। मैं हूं प्रीति। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी बहुत ही अच्छा सूप बनाने के लिए, बहुत ही हेल्दी सूप बनाने के लिए। तो आज मैं आप लोगों को वेजिटेबल का सूप बनाना बताऊंगी और बहुत ही हेल्दी होता है वेजिटेबल का सूप और बेबी बहुत लाइक करता है, बहुत यमी होता है वेजिटेबल का सूप। तो आज मैं जो सूप बताऊंगी वो विदाउट स्टीमर का और विदाउट ब्लेंडर का, घर में बहुत ही सिंपल वे में वेजिटेबल का सूप कैसे बनाया जाता है। तो चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ वेजिटेबल का सूप कैसे बना। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि मैं बहुत ही सिंपल तरीक़ों से वेजिटेबल का सूप बनाई और इसमें आप चाहो तो और भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हो आप अपने बेबी के अकॉर्डिंग। और ये बेबी बहुत ही लाइक करेगा इसे। और विंटर के दिनों में ये सूप अगर बच्चों को पिलाओ तो सर्दी खांसी जुकाम को एकदम छू करना है। तो ये बहुत ही अच्छा सूप है। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर देना एंड सब्सक्राइब कर देना, साथ में शेयर भी कर